वालेकुम नाज़रीन मैं हूँ वकास अजीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वकास अंडर स्कोर अजीम के नाम से आप इसको यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं नाज़रीन इस वक्त आपको एक इंतहाई ताज़ा तरीन और इंतहाई अहम ख़बर देने के लिए मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ खबर ये है कि आज हकूमत ने फैसला कर लिया है कि बिजली का जो बुनियादी टैरफ है उसमें पाँच रुपये फी यूनट चार छप्पन छियानवे पैसे फी यूनट तक इजाफा कर दिया गया है और अब बिजली का जो बुनियादी टैरिफ है ये तीस रुपये फी यूनिट तक पहुँच चुका है तमाम तर इसमें टैक्सेस और दीगर एडजस्टमेंट मिलाकर अब बिजली जो है वो एक आम सारफ़ के लिए पचास रुपए से लेकर पचपन रुपये फी यूनिट तक पहुंच चुकी है पचास रुपए से लेकर पचपन रुपये फी तक बिजली एक आम सारफ को मिलेगी यकम जुलाई से इसका फैसला कर लिया गया है अगले जो साल छः महीने होंगे उसमें पाकिस्तान के आवाम को बिजली पचास रुपये फी यूनिट मिलेगी क्योंकि बिजली का बुनियादी टैरिफ तीस रुपये फी यूनिट कर दिया गया है इसमें सहमाही एडजस्टमेंट की गई है तीन रुपये से ज़्यादा की है वो माहाना एडजस्टमेंट की गई है एक रुपये पच्चीस रुपये तक की है सरचार्ज लगाया हुआ है वो भी तीन रुपये से ज़्यादा का है पी की फ़ीस है इसमें वो भी पैंतीस रुपये बिजली के बिल में आती है सेल्स टैक्स लगता है हर महीने फ्यूल एडजस्टमेंट होती है वो तमाम तर चीज़ें मिलाकर अब पाकिस्तान के लोगों को बिजली का जो यूनिट है वो पचास रुपये फी यूनिट तक मिला करेगा यानी एक आम सार्फ अगर बिजली हर महीने 300 यूनिट इस्तेमाल करता है जिसके घर में दो पंखे लगे हुए हैं एक ज़्यादा से ज़्यादा एक स्त्री होगी दो चार बल्ब होंगे दो चार पंखे लगे हुए होंगे और ज़्यादा क्या इस्तेमाल कर सकता है यही गर्मियों में इस्तेमाल करता है तो उसका बिल अब आप, आप देखेंगे कि इसका जो बिल है वो तकरीबन दस हज़ार रुपये फी महीना उसको हर महीने बिजली का बिल देना पड़ेगा लेकिन अगर आपका महीने का जो यूनिट है वो तीन सौ रुपये तीन सौ यूनिट से ज़्यादा जाता है तो फिर आपका आप ये तसली रखें कि अगले महीनों में आपको बिजली जो है वो हर महीने 25 से तीस हज़ार रुपये में पड़ेगी अगर आपने एसी नहीं चलाया यह भी मुमकिन है कि अगर आपने जकम जुलाई से लेकर जुलाई का महीना अगस्त का महीना अगर आपने एसी चलाया है तो फिर आपको बिजली का जो बिल है वो 40 से पचास हज़ार रुपये हर महीने देना होगा बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी पाकिस्तान में तनख्वाह ही बीस से बाईस हज़ार है और हकूमत जाकर देखे कि उनके घरों में बिजली का बिल कितना आया हुआ है बिजली का उनका बिल आ, दस हज़ार रुपये बारह हज़ार रुपये तेरह हज़ार रुपये आया हुआ है जिसके घर में एक पंखा लगा हुआ है एक बल्ब लगा हुआ है और उनकी तनख्वाह बीस बाईस हज़ार रुपये है ये कैसे मुमकिन है कि जिस शख्स की तनख्वाह बीस बाईस हज़ार रुपये हो वो हर महीने बारह तेरह हज़ार रुपये बिजली का बिल अदा करता रहे तो ये सूरत हाल है पाकिस्तान में आने वाले जो हालात हैं वो इंतहाई ख़राब होते जा रहे हैं क्योंकि लोगों की जो सारी की सारी आमदनी है पहले तो आमदनी है ही नहीं और लोगों के पास जो आमदनी है वो बिजली के बिल में गैस के बिल में पेट्रोल में और घरों के किरायों में खर्च होते जाएगी पिछले दो चार रोज़ से मुझे ऐसा महसूस हो रहा था कि वज़ी अजम शायद परेशान हैं और हो सकता है कि उनके दिल में आवाम का दर्द हो क्योंकि वो हर जगह जा रहे थे और वो कह रहे थे कि हमने बहुत ही मुश्किल जो आई एम एफ़ की शरात थी वो पूरी कर ली हैं और आई एम एफ़ का हमने माह कर लिया है यही माहे की वजह से बिजली की कीमत बढ़ी है इसी माहे की वजह से पेट्रोल की कीमत बढ़ेगी गैस की कीमत भी बढ़ेगी तो इन हालात में पाकिस्तान का एक आम पाकिस्तानी जो है उनका गुजारा करना इंतई मुश्किल है क्योंकि वजीर अज़म ये कह रहे हैं शहबाज शरीफ जगह जगह ये कह रहे हैं कि आई एम एफ़ का माहा कोई हलवा नहीं है कोई खीर नहीं है इस पर ख़ुशियाँ मनाने की ज़रूरत नहीं है इसके ऊपर ढोल बजाने की ज़रूरत नहीं है बल्कि ये इंतहा ख़तरनाक माहा है और ये माहा हकूमत ने किया है इतिहादी हकूमत ने किया है जिसके वज़र अजम शहबाज शरीफ़ हैं जिसके वजी खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी हैं और मौलाना रहमान पूरे पूरे इस हकूमत का हिस्सा हैं इन लोगों ने मिलकर एक ऐसा आई एम एफ़ के साथ तो माह किया है जिसने पाकिस्तान की आवाम का बरकस निकाल दिया है अब माशी माहरीन औरकूमत के जो वज्रा हैं वो अजीब व ग़रीब किस्म की तावीलें पेश करेंगे कि हमने पाकिस्तान को दिवालिया होने से बचा लिया है पाकिस्तान कि कमर टूट चुके थे, मीशत ख़त्म हो गई थी पी टी आई इसके ज़िम्मेदार है लेकिन हकीकत यह है कि अब पाकिस्तान के आवाम के लिए हर दिन एक मुश्किल से मुश्किल तल होता जाएगा उनके लिए ज़िंदगी गुजारना इंतहाई मुश्किल होता जाएगा आ, सियासी जमातें जो हैं वो सिर्फ़ सियासत करती रहेंगी कभी वो कहेंगे अलेक्शन हो रहे हैं कभी वो कहेंगे अलेक्शन नहीं हो रहे अलेक्शन कब होंगे ये भी नारा लगाया जाएगा आवाम के सामने जब ये लोग जाएंगे तो क्या किस मुँह से जाएँगे कि हमने आवाम के लिए बिजली पचास रुपये फी यूनिट की है ये कैसे मुमकिन है ये किस तरह लोग इलेक्शन में जाएंगे यही हमारे हुक्मरान लोग उनसे सवाल करेंगे कि पचास रुपये फी यूनिट में बिजली कहाँ मिलती है क्या क्या कोई गरीब मुल्क इतना आ, महंगी बिजली अफोर्ड कर सकता है जहाँ तीन सौ रुपये फी यूनिट तक फी लीटर तक पेट्रोल फ़रोख्त हो रहा हो जहाँ घरों के किराए आसमान से बातें कर रहे हों जहाँ खाने पीने की अशया एक आम आदमी की पहुंच से दूर हो चुकी हों लेकिन हुक्मरानों को इस चीज़ की परवाह नहीं है ये लोग सियासत करेंगे इलेक्शन के नारे लगाएंगे जीए भुट्टो के नारे लगेंगे और नवाज़ शरीफ की वापसी होगी नवाज़ शरीफ का इस्तेवाल किया जाएगा फूलों के हार पहनाए जाएंगे लेकिन पाकिस्तान के आवाम को ये सवाल करना चाहिए कि पचास रुपये फी यूनिट पचपन रुपये फी यूनिट में बिजली कैसे वो अफोर्ड करेंगे क्या एक जिसकी तनख्वाह बेचारे की बीस पच्चीस हज़ार रुपया है वो कैसे ये बिजली अफोर्ड कर सकता है कहाँ से वो बिजली का बिल देगा कहाँ से वो खाने पीने की चीज़ें ख़रीदेगा ग्रॉसरी कैसे करेगा रोज़मर के इस्तेमाल की, की अशिया कैसे खरीदेगा तालीम अपने बच्चों को कैसे दिलाएगा अपने बच्चों के लिए इलाज मुआवालजे की जो अद्वियात हैं वो कैसे खरीदेगा कहाँ से आएंगे उसके पास पैसे ये हुक्मरान इन, इनको इस बात का जवाब एलेक्शन uh, मुहिम के दौरान देना चाहिए कि हमने आपके लिए ये किया है क्या कि आवाम के लिए यह किया गया है कि बिजली पचास रुपये साठ रुपये फी यूनिट कर दी जाए और उनसे जीने का हक छीन लिया जाए ये इंतहाई ख़तरनाक सूरत हाल पाकिस्तान में बनती जा रही है पाकिस्तान के जो लोग हैं वो अब तंग आ चुके हैं लोगबत से तंग आ चुके हैं बेरोज़गारी से तंग आ चुके हैं ख़ुदकुशियाँ कर रहे हैं ये हकाइक हैं ये सिर्फ ख़बरें नहीं हैंक्मरानों को इनको सिर्फ़ ख़बर पढ़ कर ख़बर सुनकर आगे नहीं बढ़ना चाहिए लोगों के जो ज़िंदगी हैं उनको बचाने के लिए लोगों को कुछ सुख फ्राहम करने के लिए रिलीफ फ्राहम करने के लिए कोई ऐसे इकदाम करने चाहिए वरना ये मुल्क हो सकता है कि खाना जंगी की तरफ चला जाए हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं बहुत ही मुश्किल से एक आम आदमी का गुजारा होगा अब तो इलेक्शन सियासत होती रहेगी लेकिन आवाम के लिए भी इन हुक्मरानों को कुछ ना कुछ करके जाना चाहिए था जो कि आवाम को रिलीफ़ करने करने में ये लोग मुकम्मल तौर पर नाकाम रहे हैं आज के लिए सिर्फ इतना ही इस वीडियो को आप कमेंट सेक्शन में जाकर लाइक कर सकते हैं बहुत बहुत शुक्रिया